दोस्तों इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करेंगे डीलिंग DIR615 की, जो है 300 Mbps वाला। और वारंटी की बात करें तो 3 साल की वारंटी है। फीचर्स की बात करेंगे तो हम इसमें फीचर्स N300 स्पीड्स है, फास्ट ईथरनेट पोर्ट्स है, सिंपल सेटअप है, WPS भी अवेलेबल है इसमें। दोस्तों हम प्राइस की बात करेंगे तो इसमें 1800 रुपये है। अगर आप मार्केट से ले लेंगे तो 900 950 रुपये में मिल जाएंगे आपको ये। तो चलिए हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। इसमें वारंटी एंड सेफ्टी इंफॉर्मेशन मिलेगा आपको, देख लीजिए आप यहाँ पे। और ये क्विक इंस्टॉलेशन गाइड है यहाँ पे। दोस्तों हमको बॉक्स में देखने को मिलता है यहाँ पे एक एडेप्टर है, और यहाँ पे एक केबल भी मिलेगा आपको, और मेन राउटर है यहाँ पे। राउटर का लुक तो काफ़ी अच्छा दिख रहा है। इंटरनेट के लिए यहाँ है, वाईफाई के लिए यहाँ है, और पावर लाइट इधर है। यहाँ 2 हाई गेंस एंटीना से इधर। बैक साइड से हमको देखने को मिलता है यूजर नेम एडमिन, पासवर्ड भी एडमिन नीचे। और इधर देखेंगे तो हम यहाँ पे पावर का ऑप्शन है, यहाँ वैन है, और 4 लाइन का ऑप्शन इधर है। यहाँ रीसेट भी है, WPS का भी ऑप्शन इधर ही है। चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम यहीं ख़त्म करते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और शेयर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।